आइए देखते हैं, बहुत मजा आएगा। और एक चाचा है और 2-3 आदमी देखते हैं बेच के बिकाता है कि नहीं। हाँ ठीक है, हम बिक देंगे तोड़ के। हाँ हाँ ठीक है। ओ भैया। हाँ भैया। चाचा मोबाइल किनबो नहीं कैसे मोबाइल? निमन मोबाइल पर चलल है। कौन मोबाइल? इन्फिनिक्स के बा लगा 4 गो। अच्छा 3 गो बेच दिली। नहीं 3 गो बेच दिली। एगो लास्ट बचल बा। कोई फार्मो है उनको रेसे को बेचनी है। हाँ तो फिर फोन कर लो उनका पास कि वो मोबाइल बहुत फोन आवत हुआ ले जा, हम ना ले, हम रिटर्न कर दिल बा। तो अपने ले। कौन मोबाइल? स्क्रीन टच मोबाइल बा। हाँ कितना बेचबे? 2000। यहाँ पे क्या हो रहा है? चोरी के बाद चोरा के बेच ले। कारखाना में चोरी करी ले। कारखाना में बना के ना चोरी कर ले, समझ चाची। आज चोरी करके मैंने जैसे कैसे अपने सब गाछी से बारी वैसे लोग सब बेच ले। चौक पे बेचा पुलिस आ जाए यही सब चाचा ले लूँ न तो हमारा बस की ना हो चोरी के देखा तो नहीं लेबा का ना भाई। हमनी ना दोसर कुछ बेचे तो बता ले लेबो, ई ना ले हम। तो कम हमनी मोबाइल ना ले। तो मोबाइल तो उनके पास है ना? मोबाइल तो हमनी पास है, हमनी के पास मोबाइल। तो एगो सेंटो न बेच ले स्प्रे है। कैसन सेंट? गर्मी वाला का स्प्रे बा गर्मी में दे महकेला ना। हां तो चाचा मार लेबो तो ना महके। तो ई से तो हमनी एथी कहले हम से तो ठीक बा। गर्मी उर्मी में मारे वाला चेक कराबा तब ना। तो चेक करा देता नहीं। ठीक बा। बढ़िया कंपनी वाला है ना। बढ़िया कंपनी है भाई। चोर बानी माने इहो बेचिला संगे संगे। मोबाइल बेचैत हवा कि चोरावल मोबाइल है चाचा राजू भाई। ना हमरा उ सब ना चाहिए। नहीं ई सब ना ना कहीं करा के चेक करा दो। हमर दोस्त के बढ़िया होय ये गर्मी ना खेला ना ना हम के उ सब ना चाहिए। थारा ना भाई बारा देखा बढ़िया होय त ले हम। ए बढ़िया त देखिए महा पैसा ना सुन बढ़िया कंपनी के बानी। हां सुन तू सुन धरा था सुन हिया ते का मिला के ओ भाईओ चोरे बहन को सुगा ओ भाईओ सुहा ना ए मत आदमी जो करते ऐसी का पैसा सेंट बेच करा हो। सुहा ना ठीक बा। मार दे ओ तो देखल की हो रे पानी निकाल मैंने चोर बनी चाचा मैंने ईमानदारी से बेचिला। धरा चाचा ना ना वहां तो चाहिए मुझे समझ मार के मत पानी लेके आई ले मार दे एक पकड़िए साला का भागे ना हम पानी लेके ले लू ले लू भैया तू हो ले ला और मार दे ले ला चाचा मार दो लेके गिरा लगा देखो मोबाइल पकड़ ना देखिए ना पानी में लड़ रहा क्या पकड़ पहले देखिए भागे ना चाची भागे चला सबके सुना के बेहोश कर दी। ए भाई ए मोबाइल चले ए जगह भाग लोग के मालूम है सब केहू के खाली तोरा मालूम ना हवा। हम सुन मार मत